सबसे पहले ये रील देखें, फिर कमेंट के मजे लें। पैसे को सबसे पहले अलार्म क्लॉक में डालिए और सो जाइए। अगर सुबह अलार्म बजा और आप नहीं उठे तो टाइम स्टार्ट हो जाएगा और टाइम खत्म होते ही नोट रेजर से पास होकर फट जाएगा और जब आप उठेंगे तो भारी नुकसान हो चुका होगा। तो क्या आप ऐसा अलार्म क्लॉक लेना पसंद करेंगे? तो चलिए शुरू करते हैं। जल्दी उठने पर 500 का 1000 दें तो ठीक है। अलार्म क्लॉक, उठने वाला क्लॉक।